भाई ये पूरी दुनिया पालक चिकन से बनी है, इतनी जबरदस्त खुशबू आ रही है। ये पालक चिकन की ग्रेवी का झरना कितना शानदार लग रहा है, मजा आ गया। सब्सक्राइब भी कर दो दोस्तों फ्रेंड। ये पालक चिकन का बाजार तो किसी फूड जन्नत से कम नहीं लग रहा। मैं पालक चिकन के समंदर में खड़ा हूं। ये नजारा बिल्कुल अलग ही दुनिया का है। अगर चिकन का कोई महल होता तो वो पालक चिकन का ही होता। ये जगह कमाल की है। अगला व्लॉग किस वर्ल्ड का बनाना है, चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में बताओ यारो।